तो फाइनली गाइस आज हमारा हार्वेस्टिंग टाइम आ गया है। तो हमारा और कॉर्न का सफ़र यही तक था गाइस। तो स्टे ट्यून, मैं आपको बताऊंगा इसमें कितना ख़र्च आया और हमें कितना प्रॉफिट आया गाइस। तो नेक्स्ट वीडियो में मैं ज़रूर बताऊंगा इससे कितना प्रॉफिट हुआ। अब ये कट करने के बाद हमें वे ब्रिज पर तोल कर हमें पता चल जाएगा। और यहाँ टोटल 3 to 4 डेज़ होगा गाइस टोटल पूरा खेत कट करने के लिए।